नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका डिजिटल किसान यूट्यूब चैनल पर। इस चैनल पर आपको खेती से संबंधित नवनवीन जानकारी मिलती है तथा यंत्रों के बारे में पता चलता है। तो अभी इसी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के वीडियो में हम दो ऐसे ट्रैक्टरों की तुलना करने वाले हैं जिसे हमारे किसान भाइयों ने काफी ज्यादा पसंद किया है। जी हाँ, स्वराज का स्वराज 735 और किसान भाइयों का पसंदीदा सोनालिका 35 RX मॉडल। जी हाँ, दोनों ही ट्रैक्टर आते हैं लगभग 40 HP की श्रेणी में, जिनकी कीमत भी कम है और तेल खपत भी। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए शुरू करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए डिजिटल किसान चैनल को और बेल आइकॉन पर क्लिक कर खेती की जानकारी पाइए सबसे पहले आपके मोबाइल पर। चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे स्वराज 735 के मॉडल्स की। तो स्वराज 735 में आपको 3 मॉडल मिलते हैं, जिसमें है स्वराज 735 XM, XM यानी एक्स्ट्रा माइलेज। उसके बाद आता है स्वराज 735 FE, FE यानी फ्यूल एफिशिएंट। उसके बाद आता है स्वराज 735 XT, XT का मतलब है एक्स्ट्रा टॉर्क। जी हाँ, और आज की इस वीडियो में हम जिस मॉडल के बारे में बात करने वाले हैं वो है स्वराज 735 XT। आगे बढ़े और बात करें सोनालिका के मॉडल्स की, तो सोनालिका में आपको DI 35 सिकंदर, उसके बाद आता है माइलेज मास्टर 35 DI और DI 35 RX। और आज की इस वीडियो में हम DI 35 RX के बारे में बात करेंगे क्योंकि ये सबसे आधुनिक मॉडल है इस श्रेणी का। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं दोनों ही ट्रैक्टरों के इंजन की। स्वराज 735 में आपको मिलता है 2734 सीसी का इंजन, तो वहीं सोनालिका DI 35 RX में आपको मिलता है 2780 सीसी का इंजन, यानी सीसी के मामले में सोनालिका एक कदम आगे चल रहा है। बात करें अगर सिलेंडर्स की, तो दोनों ही ट्रैक्टरों में आपको 3 सिलेंडर इंजन मिलता है, यानी कि दोनों ही ट्रैक्टरों का रखरखाव काफ़ी कम आएगा। वहीं बात करें अगर हॉर्स पावर की, तो स्वराज 735 XT आता है 38 से लेकर 40 हॉर्स पावर की क्षमता के साथ, तो वहीं सोनालिका DI 35 RX आता है 39 हॉर्स पावर की क्षमता के साथ। आपके ट्रैक्टर का इंजन कितना किफ़ायतशीर है ये पता चलता है उसके रेटेड RPM से। स्वराज 735 काम करता है 1800 RPM पर, तो वहीं सोनालिका 35 RX काम करता है लगभग 2000 RPM पर। यानी अगर आप डीजल खपत की बात करोगे तो स्वराज ट्रैक्टर एक कदम आगे चल रहा है। इंजन को शुद्ध हवा पहुंचाने का काम करता है एयर क्लीनर। स्वराज 735 में आपको पुराने टाइप का 3 स्टेज ऑयल बाथ टाइप एयर क्लीनर मिलता है, यानी कि इसका आपको रखरखाव काफ़ी महंगा पड़ सकता है। तो वहीं सोनालिका में आपको मिलता है ड्राई टाइप वाला एयर क्लीनर, जो कि काफ़ी अच्छी बात है मेंटेनेंस के हिसाब से। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं दोनों ही ट्रैक्टरों के ट्रांसमिशन सिस्टम की। बात करें सबसे पहले अगर क्लच की, तो दोनों ही ट्रैक्टर में आपको सिंगल और डबल क्लच के ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो वहीं बात करें अगर गियर बॉक्स की, तो स्वराज 735 XT में आपको मिलता है फुल्ली कांस्टेंट मेश गियर बॉक्स, जिसमें आप सेंटर शिफ्ट या साइड शिफ्ट दोनों ही ऑप्शंस ले सकते हो। तो वहीं सोनालिका 35 में आपको मिलता है स्लाइडिंग मेश गियर बॉक्स के साथ ही कांस्टेंट मेश गियर बॉक्स का ऑप्शन। यहाँ पर आपको सोनालिका में प्राइसिंग काफ़ी चेंज होती हुई दिखेगी, क्योंकि यहाँ पर आपको हर चीज़ में ऑप्शंस मिल रहे हैं। सोनालिका में भी आपको साइड शिफ्ट गियर बॉक्स कंपलसरी मिलता है और दोनों ही ट्रैक्टर्स में आपको 8 फॉरवर्ड और 2 रिवर्स गियर मिल जाते हैं। चलिए बात करें अगर स्पीड की, जो कि ट्रॉली चलाते वक्त काफ़ी महत्वपूर्ण बात होती है, तो स्वराज में आपको मिलेगी 28 किलोमीटर प्रति घंटे की आगे की स्पीड, तो वहीं 10 किलोमीटर प्रति घंटे की पीछे की स्पीड। तो वहीं सोनालिका में आपको मिलती है 33 किलोमीटर प्रति घंटे की आगे की स्पीड, यानी हॉलिज के कामों के लिए सबसे बेस्ट ट्रैक्टर रहेगा सोनालिका। स्पीड के बाद बात करें अगर ब्रेक्स की भी, तो दोनों ही ट्रैक्टर्स में आपको तेल में डूबे हुए डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं। और जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि कीमत को ध्यान में रखते हुए हमारे किसान भाइयों के लिए सोनालिका ने ड्राई डिस्क ब्रेक का ऑप्शन भी दिया हुआ है, यानी कि इसमें आपको प्राइसिंग कम रहेगी। लेकिन हम आपको यही सलाह देंगे कि आप ऑयल इमर्स मल्टी डिस्क ब्रेक ही ले। चलिए आगे बढ़े और बात करें स्टीयरिंग की, तो दोनों ही ट्रैक्टर्स में आपको मैकेनिकल स्टीयरिंग के साथ ही पावर स्टीयरिंग के ऑप्शन दिए गए हैं, यानी कि आप अपने काम के हिसाब से
स्टीयरिंग का ऑप्शन चुन सकते हो। ट्रैक्टर का सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है हाइड्रोलिक्स, क्योंकि उस पर ही ट्रैक्टर इंप्लीमेंट कैसे चलाएगा ये निर्भर होता है। और दोनों ही ट्रैक्टरों में आपको 1200 किलोग्राम तक की लिफ्टिंग कैपेसिटी मिल जाती है। आप असिस्ट रैम सिलेंडर लगाकर सोनालिका ट्रैक्टर की लिफ्टिंग कैपेसिटी 500 किलोग्राम तक और बढ़ा सकते हो। वहीं बात करें अगर टेक्नोलॉजी की, तो स्वराज 735 में आपको मिलती है सेंसिवन हाइड्रोलिक्स, जो कि प्लॉ हैरो चलाने के लिए काफी महत्वपूर्ण है। दोनों ही ट्रैक्टरों में आपको ADDC यानी ऑटोमेटिक डेप्थ एंड ड्राफ्ट कंट्रोल की सुविधा मिल जाएगी। आपको कंपनी फिटेड DCV यानी ट्रॉली ऑपरेट करने के लिए वॉल मिलेगा सिर्फ सोनालिका ट्रैक्टर में। स्वराज में आपको ये सुविधा नहीं मिलेगी। आगे बढ़े और बात करें पावर टेक ऑफ यानी PTO की, जो रोटावेटर चलाते वक्त काफी महत्वपूर्ण होता है। तो दोनों ही ट्रैक्टरों में आपको 540 RPM देखने को मिल जाएंगे। दोनों ही ट्रैक्टर में आपको डबल क्लच भी है। सिर्फ सोनालिका में आपको रिवर्स PTO का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि स्वराज 735 XT में नहीं है। चलिए बात करें अगर डीजल क्षमता की भी, तो स्वराज 735 XT में आपको मिलता है 45 यानी 45 लीटर का डीजल टैंक, तो वही सोनालिका में आपको मिलता है 55 लीटर का डीजल टैंक। यानी कि अगर लंबे समय तक काम करना है तो सोनालिका ज्यादा देर तक मैदान में रुकेगा। आगे बढ़े और बात करें दोनों ही ट्रैक्टरों के टायर साइज की, तो स्वराज में आपको आगे के टायर मिलते हैं 616 के, तो वहीं पीछे के टायर मिलते हैं 13/6/28 के। लेकिन सोनालिका में आपको आगे के टायर मिलते हैं 616 के, तो वहीं पीछे में आपको 12/4/28 के साथ ही 13/6/28 का ऑप्शन अवेलेबल है। चलिए बात करें अगर ट्रैक्टर्स के कुछ अनोखे फीचर्स के बारे में, तो स्वराज में आपको मिलता है लो फोर्स हाइड्रोलिक लीवर, यानी कौन सा भी इंप्लीमेंट चलाते वक्त आप जब उसको नीचे जमीन पर ड्रॉप करने वाले हो तो ये आसानी से हो जाएगा, जिससे ट्रैक्टर को भी झटका नहीं लगेगा और आपका हाइड्रोलिक लंबे समय तक काम करेगा। इसी के साथ आपको टैपर फ्रंट एक्सल मिलता है, यानी अपने खेती के हिसाब से आप एक्सल एडजस्ट भी कर सकते हो। आइसोलेटर वॉल्व होने की वजह से आप हाइड्रोलिकली ऑपरेट होने वाले कई सारे इंप्लीमेंट्स स्वराज 735 XT के साथ आसानी से चला सकते हो। तो वहीं बात करें अगर सोनालिका DI35 के फीचर्स की, तो भाई इसमें सबसे ज़्यादा बैकअप टॉर्क मिलता है, जो कि है 28% का। साथ ही इसे आप रोटावेटर का बादशाह भी कह सकते हो, क्योंकि इसमें आपको बड़ा रोटावेटर ये खींचता है अन्य ट्रैक्टरों के मुकाबले। साथ ही इसके सभी पुर्जे हेवी ड्यूटी बने हुए हैं, यानी जो ट्रैक्टर को देते हैं लंबी उम्र। साथ ही सोनालिका ये दावा करती है कि ये ZA पावर के साथ आने वाला ट्रैक्टर है। ZA पावर यानी जीरो एक्सेलरेशन पावर, यानी कि कम RPM में भी ये ट्रैक्टर अपना दम नहीं तोड़ेगा। तो किसान भाइयों, आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए। साथ ही लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए इस वीडियो को अपने किसान भाइयों के साथ, ताकि उन्हें भी इन दोनों ही ट्रैक्टरों के बारे में जानकारी मिल सके। तो इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।